खलीफा हारून रशीद अपने दरबार में बैठे थे आपके दरबार में वलमा भी थे फकहा भी थे मुहदसिन भी थे कुछ बुज़ुर्गों की जमात भी थी कुछ बच्चे भी थे हज़रत खलीफ़ा हारून रशीद ने अपने दरबार में यह ऐलान किया कि मैं मा से एक सवाल करना चाहता हूँ और सवाल भी बड़ा अजीब था हज़रत खलीफ़ा हारून रशीद ने कहा कि कोई इस दरबार में मुझे ये बताए मैं जब दुनिया से जाऊंगा तो मेरा ठिकाना जन्नत बनेगा या दोजक बनेगा सारे लोग खामोश हो गए पूरे दरबार में सन्नाटा तारी हो गया सारे लोग खामोश थे तारीख बताती है खलीफा हारून रशीद के दरबार में एक छोटा सा बच्चा खड़ा हुआ जिसकी उम्र गालिबा सात से आठ साल की थी उस बच्चे ने कहा खलीफा अगर इजाजत हो तो मैं आपके सवाल का जवाब दे दूं। खलीफा हारून रशीद ने जब यह बात सुनी तो वलमा की तरफ देखा कि तुम क्या कहते हो वलमा ने कहा कि सवाल आपका है और अगर किसी के पास जवाब है तो वो दे सकता है उसमें किसी किस्म की कोई कबाहत नहीं है खलीफा हारून रशीद ने बच्चे से कहा बेटा आप बताओ फिर मैं जब दुनिया से जाऊंगा तो मेरा ठिकाना जन्नत बनेगा या दोजक बनेगा तो उस बच्चे ने खलीफा हारून रशीद से कहा अय खलीफ़ा ये बताइए कि आप गुनाह कर सकते हैं खलीफा हारून रशीद ने कहा बेटा मैं गुनाह कर सकता हूं लेकिन इनका मैं अपने परवरदिगार से डरता हूँ तो बच्चे ने फिर सवाल दोहराया आपके अंदर गुनाह की ताकत है यानी आप गुनाह कर सकते हैं फिर भी आप जो है अपने आप को गुनाह की तरफ ना ले जाके अल्लाह की फर्मा बरदारी और उसके महबूब वसल्लम की फर्मा बरदारी की तरफ लेके आते हैं खलीफा ने कहा बिल्कुल हक बात है बेटा यही मेरी सोच है जब बच्चे ने यह बात सुनी तो बच्चे ने कहा बादशाह मुबारक हो आप जन्नती हैं तो बादशाह ने कहा वो कैसे बच्चे ने कहा अल्लाह ने कुरान मुकद्दस में बयान फरमाया है वन हन नफसा अनिल हवा फ इन जन्नता मावा जो शख्स अपने आप को ख्वाहिशात नफसानी से बचा ले जो शख्स अपने आप को गुनाहों से बचा ले अल्लाह तबारक ताला उसे जन्नत में दाखिल करेगा यह अल्लाह का वादा है जिसने इस दुनिया में गुनाहों से बदकारी से तमाम तरह के छोटे बड़े गुनाहों से जिसने अपने आप को बचाया अगर वो अपना एक कदम गुनाह से पीछे करता है अल्लाह ताला उसका दूसरा कदम जन्नत के करीब फरमा दिया करता है अगर आपको लगे कि मैं दुनिया से जाऊंगा तो मेरा ठिकाना जन्नत बनेगा या जहन्नम तो उसका सीधा सा हल है आप ये देखिए कि आप अपनी ज़िंदगी में अल्लाह तबारक ताला को डर के गुनाह को छोड़ के अच्छाई कर रहे हैं तो मुबारक हो आप जन्नती हैं और अगर आप दुनिया के खुराफात में बेहयाई और तमाम तरह के गुनाह में मुबतला हैं तो फिर आप ख़ुद फ़ैसला करिए कि हमारा ठिकाना बनेगा क्या इसी मौके पर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं मुसलमान की कब्र या तो जन्नत के बागों में से एक बाग है या जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़ा है फैसला हमें करना है इस मुख्तसर सी जिंदगी में हम अपनी कब्र को जन्नत का बाग बना रहे हैं या जहन्नम का गढ़ा बना रहे हैं